3. तुलसी काढ़ा ये क्या होता है? तुलसी काढ़ा एक तुलसी लीव्स से बना वार्म ड्रिंक होता है जो सर्दी जुकाम में नेचुरल रिलीफ देता है। कैसे बनाएं? 1 cup वाटर गरम करें। 4 to 5 tulsi leaves ऐड करें। A 1 inch ginger ऐड करें। 3-4 black pepper ऐड करें। वाटर को एक अच्छा बॉयल आने दें। एंड में 1 चम्मच हनी ऐड करें। कैसे इस्तेमाल करें? सुबह या शाम वार्म सिप लेकर पिएं। फायदे: कोल्ड कॉफ में रिलीफ देता है, बॉडी को वार्म रखता है, स्ट्रेस कम करता है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है,